पेडल तुपाके द फर्स्ट एवर लॉन्गेस्ट डे ऑन ए सिंगल डे साइकिलिंग मैराथन हैज़ कम टू एन एंड वी आर हियर विद द ईटानगर साइकिलिंग मीट एसोसिएशन डायरेक्टर टू नो मोर अबाउट द इवेंट. सर, हाउ हैज़ द इवेंट बीन एंड टेल अस मोर अबाउट इट. द इवेंट हैज़ बीन वेरी सक्सेसफुल एंड इट वॉज ग्रेट, अमेजिंग. ओके, हाउ वेन डिड द राइडर्स रीच ऑन लाइक हाउ मेनी आवर्स डिड इट टेक. The first rider reached from Itanagar to Pakke Kesang, it took around less than five hours. So, as you've already mentioned this, the riders didn't had to give registration fee. Can you tell us about it? Actually, whenever such competition is held, every registration had to make some registration fee. They had to make this registration and along with fees for fooding and accommodation, as well as the race fees being paid. But this time, for the first time, we kept everything without fees. So further, is there any plans to be like it or more special to the riders? No, this was kind of promotional event, so we had to kind of give some remuneration or something like that. We have to give them some concessions, as well as without, they are coming by paying themselves. It's not like that we are giving this bus fare, railway, airfare, something like that. They are coming by their own expenses. But event fee, we have kept it zero. So as a Itanagar Cycling Meet Association director, do you have anything to say to the riders out there? Okay. This event, Pedal to Pakke, is one of the most amazing cycling this event in Arunachal. If you wish to experience this kind of long marathon in Arunachal, this is one of it. This is it, I must say. And I welcome all the riders for the next event to make it to Pakke. Since this year many riders would have been participating, but because of the COVID protocol and SOPs that has been laid down in their states, and some of them states are going like lockdown, because of that many participants couldn't come. But I hope many more riders will come in the next event, and we are here to welcome them. Right now we are here with the organizer of the Pedal to Pakke event, Mr. Rebum Wage. So what were the difficulties since it's a lockdown period now? What were the difficulties to arrange and for the riders? The most difficult part for us was to bring all the riders, since like different part of the states, they are having lockdown right now. So like we had to get them tested at their state, and then we had to get the certificate for the negative thing, and like that's how we got them here. Okay. So that was the most difficult part. And maintaining the SOP, because in Pakke Kesang the SOP was for gathering was not more than 50 people, so we had to like cut down our numbers on the participant side and both on the volunteer sides also. So that was the most difficult part for us. Okay, so as this was the longest one as on a single day, why did you choose cycling in Pakke Kesang? Because I'm from Pakke Kesang and I wanted to promote it in a like health tourism way. So cycling seemed something that was doable, and like you know, it was easy for us to do. That's it. So do you have anything else to say? The next time we are going to organize something bigger. I think we'll make it a multiple stage event, like two stages or three stages. So we'll keep you guys updated on that note. And thank you for all. Thank you to all the sponsors of the event, and the Ministry of Tourism has been the main sponsor for us, and Department of Tourism, Arunachal Pradesh also. Other than that, I would like to thank our MLA,
Mr. Bhivaram Bhage for his never-ending support and all the sponsors. Pedal to Pake has come to an end, and we have Mr. Bhage sir, MLA of the constituency. Sir, आपको कैसा लग रहा है अभी Pedal to Pake जो end हो गया है? सबसे पहले तो मैं सारा टीम जो Pedal to Pake को मैं धन्यवाद देना चाहूँगा, साथ साथ में टूरिज्म डिपार्टमेंट अरुणाचल का, उनको भी मैं धन्यवाद देना चाहूँगा कि पाके के संग मेरा डिस्ट्रिक्ट को उन लोगों ने चुना कि Pedal to Pake के लिए। और आप लोगों का जरिए से मैं एक मैसेज ज़रूर देना चाहूँगा कि पाके के संग एक नया डिस्ट्रिक्ट है और इसको प्रमोशन बहुत ज़रूरी है। और इस यहाँ का आप देख रहे हैं कि यहाँ सीनिक ब्यूटी है, यहाँ पर पाके के संग एक अलग ही सुंदर है। साथ साथ में पाके के संग डिस्ट्रिक्ट में और एक तो है वाइल्ड लाइफ, पाके टाइगर वाइल्ड लाइफ जो है वो भी एक अलग ही है। पाके के संग एक ऐसा डिस्ट्रिक्ट है जहाँ में आप सीनिक ब्यूटी भी है और वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन भी है। तो मैं सारा पब्लिक आपका जरिए से, अरुणाचल मिरर का जरिए से, सारा पब्लिक और डिपार्टमेंट को सभी को मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि पाके के संग जिस तरह से अभी मैं बोला हूँ कि नया डिस्ट्रिक्ट इसको टूरिज्म का तरफ से ध्यान फोकस करे। और सब लोगों को मैं अपील करूँगा कि एक बहुत ही मैंने लाइक माइंडेड आदमी लोग यहाँ का है और सब लोग यहाँ पे, हम लोग यहाँ का लोग जो आप अतिथि देव भव कहते हैं, ये सब हम लोग यहाँ करके आपको सभी को यही कहना चाहेंगे कि पाके के संग को टूरिज्म में प्रमोशन दें। और मैं टूरिज्म डिपार्टमेंट को दोबारा से मैं धन्यवाद देना चाहूँगा और सभी पार्टिसिपेंट को भी। जो सुना है 4 फीमेल भी है, 25 राइडर्स है, उसमें 4 फीमेल है, महाराष्ट्र से है, आसाम से है। मैं सभी लोगों को धन्यवाद देना चाहूँगा कि उन लोगों को भी कि यहाँ इतना दूर से आकर के हमारा एक नया डिस्ट्रिक्ट को चुन के उन्होंने ये चुना है, इसके लिए मैं उन सबको मैं धन्यवाद देना चाहूँगा। सर, आपने जैसे मेंशन किया है कि टूरिज्म पे ये बहुत अच्छा है ये पाके के संग पे, तो अदर रेदर देन दिस साइकिलिंग इवेंट आगे और कुछ टूरिज्म डिपार्टमेंट से या फिर टूरिज्म पे फोकस करने के लिए पाके के संग पे आप कुछ ऑर्गेनाइज करेंगे आगे जाके? नहीं, अभी उनका साथ में ये हमारा अब लास्ट टाइम देखा होगा, एक हिमालयन कार रैली भी हुआ था, उसमें यहाँ से होके गया, अभी साइकिल का हुआ है। मैं इसका बारे में टूरिज्म डिपार्टमेंट से डिस्कस करके और भी यहाँ क्या प्रमोशन हो सकता है, क्योंकि हमसे ज़्यादा उन लोगों के पास इस लाइन में आइडिया है। तो पाके के संग को एक बार वहाँ आके देखे और टूरिज्म में और किस चीज़ में प्रमोशन कर सकते हैं, हम सब लोग मिलकर हम लोग इसको देख करके फिर आगे इसका जो डिस्ट्रिक्ट है ये पाके के संग, इसको किस तरह से प्रमोशन किया जाए वो हम लोग जरूर डिस्कस करेंगे। तो यहाँ के लोकल्स लोग को भी आप या टूरिज्म डिपार्टमेंट से फिर कुछ एम्प्लॉयमेंट या फिर कुछ पार्टिसिपेट करने देंगे आप, या लोकल्स को कुछ कहना चाहेंगे इस टूरिज्म के और ध्यान देंगे? लोकल को मैं यही कहूँगा जिस तरह से मैंने कहा कि अतिथि देव भव, हमारे यहाँ के जो लोकल्स पब्लिक है, यहाँ के जो इन्वेटन है, यहाँ के लोग हैं, ये बहुत ही अच्छे लोग हैं। यहाँ पे ये सभी लोगों को, आने वाले बाहर के लोगों को अच्छे से वेलकम करते हैं, यहाँ का नेचर सभी को मालूम है। तो इसलिए टूरिज्म में इनको अगर इन्वॉल्व कराएगा तो बहुत अच्छा है, नहीं भी कराता है तो टूरिज्म अपना डिपार्टमेंट अगर आगे अपना से करना भी चाहेगा तो हम उनको साथ देंगे। ऐसा कोई नहीं है कि हमको ही इन्वॉल्व करा के कराए बोल के, नहीं, वो करे तो हम उनका साथ इन्वॉल्व होकर के हमारा डिस्ट्रिक्ट को कैसे आगे बढ़ाना है हम उस पर लक्ष्य रखेंगे। थैंक यू। वी आर हियर विद द मोस्ट प्रॉमिसिंग राइडर्स ऑफ द Pedal to Pake इवेंट। मैम, कैन यू प्लीज इंट्रोड्यूस? माय नेम इज रोटोंग मिरिप एंड आई एम फ्रॉम चांगलोंग बोर्डम सर। ओके, माय नेम इज नाना याया एंड आई एम फ्रॉम नाहरलगुन। सो हाउ डू यू फील विनिंग द मोस्ट प्रॉमिसिंग राइडर्स टाइटल? बहुत अच्छा लग रहा है, जीत के तो एक्सपेक्ट नहीं किया था ऐसा होगा बोल के, लेकिन ये तो लड़का लोग मेंस का रेस था, लेकिन हम लोग ऐसे पार्टिसिपेट करने आया था, लेकिन जीत के अच्छा लगा। ओके, सो आपका जर्नी कैसा रहा इटानगर से पाके के साथ? इट्स बीन अ टफ जर्नी। हाँ, ये तो बहुत ही टफ था एंड हम लोग ने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि हम लोग उतना भी चला पाएगा, फिर भी हम लोग कल किया और लास्ट पे हम लोग सोचा कि क्विट कर देंगे, फिर भी सोचा एटलीस्ट देख लेते हैं, टाइम भी एंड अप नहीं हुआ था, तो फिर DNF नहीं करके हम लोग सोचा कि ट्राई करेगा पहुँचने के लिए, तो फाइनली पहुँच गया। इट्स वेरी गुड यू गाइस डिडंट गिव अप। आपका जर्नी कैसा था? मेरा जर्नी बहुत ही अच्छा था, लेकिन बीच में मेरा साइकिल थोड़ा पंचर हो गया था, लेकिन इजुम भैया ने मुझे साइकिल प्रोवाइड किया नया, तो अच्छा था, अच्छा लगा, यहाँ पहुँच गया, बहुत अच्छा लगा। ओके, आप दोनों कुछ कहना चाहेंगे टू द राइडर्स टू प्रमोट साइकिलिंग, क्योंकि अभी पोल्यूशन भी बहुत ज़्यादा हो रहा है, एंड डू यू थिंक साइकिलिंग लाइक साइकिल राइड करने से कुछ फ़ायदा होता है इसमें? जी, साइकिल राइड करने से तो हेल्थ के लिए फर्स्ट थिंग हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होगा और पोल्यूशन कंट्रोल करने के लिए थोड़ा सा तो वो योगदान होगा साइकिल चलाने से। डू यू हैव एनीथिंग?
एक्चुअली अभी कोविड का सिचुएशन चल रहा है तो उसका हिसाब से बोलने से तो साइकिलिंग तो बहुत अच्छा है. और एक्चुअली और कुछ लोग ऐसा सोचते हैं कि साइकिलिंग हम लोग ऐसे टाइम पास के लिए चलाते हैं, हम लोगों का घर पे काम नहीं है. क्योंकि कल हम लोग जब रास्ते पे चलाकर जा रहे थे बहुत सारे लोगों ने बोला कि घर पर काम नहीं है क्या, ये सब करते रहते, ऐसा बोला. हम लोगों के पास भी काम है लेकिन खुद के हेल्थ के बारे में भी सोचना चाहिए ना हमें. तो साइकिलिंग एक ऐसा है कि आपका होल बॉडी एक्सरसाइज करवाता है और मेनली आपका ब्रीदिंग, आपको सांस का प्रॉब्लम लाइक उन सब में बहुत अच्छा हेल्प करता है. थैंक यू.